मैं योग गुरु अभिषेक बंसल आज बात कर रहा हूं कि किस प्रकार हम अपनी स्नोरिंग की समस्या को योग के माध्यम से ठीक कर सकते हैं। अब स्नोरिंग की जहां बात हो वहां हम प्राणायाम को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं, वहां हम उज्जयी के अभ्यास को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं, भ्रामरी के अभ्यास को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं, कपाल भाती और अनुलोम विलोम को कैसे पीछे छोड़ सकते हैं। तो आइए मेरे साथ करते हैं कुछ प्राणायाम के अभ्यास और अपने आप से वादा करते हैं कि हम नियमित रोजाना विदाउट फेल इन प्राणायाम के अभ्यास जरूर करेंगे, तभी तो स्नोरिंग की समस्या खत्म होगी। तो आइए शुरुआत करते हैं उज्जयी के अभ्यास से। श्वास भरते हुए अपने गले की मांसपेशियों को संकोच कर ध्वनि उत्पन्न करने का प्रयास, केवल और केवल रिलैक्सेशन की ब्रेथ, साई ऑफ रिलीफ। और अब हम इनहेल करते हुए ध्वनि उत्पन्न करेंगे। हम आएंगे भ्रामरी के अभ्यास पर। और फिर अनुलोम विलोम का अभ्यास, विष्णु मुद्रा या इसको नासिका ग्रह मुद्रा भी बोलते हैं। पूरा ध्यान अपने श्वासों पर।
और धीरे से मैंने लेफ्ट साइड से एक्सेल करके छोड़ दिया है। अब मैं बढ़ता हूँ कपालभाति के अभ्यास पर। और धीरे से वापस हम आ रहे हैं कुंभक के अभ्यास पर। मेरे साथ श्वास को रोकने का प्रयास। आंतरिक कुंभक, जिसमें श्वास भीतर भर के मैं रोक लूंगा। एक बार पुनः। और एक बार बाह्य कुंभक का अभ्यास, अर्थात श्वास बाहर छोड़कर मैं अपने आप को थाम लूंगा। ये बेहद सरल है और कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है। फिर भी आपको एडवाइस किया जाता है कि आप जब भी कोई अभ्यास करें तो एक एक्सपर्ट के दिशा निर्देश में ही अभ्यास करें। बाह्य कुंभक। आइए बात कर लेते हैं आप लोगों के मन पसंदीदा सेगमेंट, जिसमें मैं आपको बताता हूं कुछ लाइफस्टाइल टिप्स एंड ट्रिक्स, कुछ हैक्स और कुछ खान पान में बदलाव, जिसके मदद से आप अपनी स्नोरिंग की समस्या को जड़ से खत्म कर सकते हैं। शुरुआत कर लेते हैं जानने से कि स्नोरिंग की समस्या है कफ से संबंधित, और जितनी भी कफ नाशनी चीजें हैं वो सभी लेने से हम निश्चित तौर पे अपनी स्नोरिंग की समस्या को खत्म कर सकते हैं। अब कफ नाशनी क्या है? सबसे पहले उदाहरण लेते हैं मुलैठी का। मुलैठी जो होती है वो हमारे गले को तो साफ करती ही करती है, साथ ही साथ जितना भी शरीर में एक्स्ट्रा म्यूकस होता है उसको भी क्लीन करने का बहुत ही इफेक्टिवली काम करती है। और मुलैठी के बाद आप कर सकते हैं सौंठ का सेवन। सौंठ यदि आप जानते नहीं हैं तो सौंठ कहते हैं सूखी हुई अदरक को। अगर आप सौंठ का सेवन भी करते हैं और उसे पीस कर 1 चम्मच शहद में थोड़ा सा चुटकी भर चूस लेते हैं, चाट लेते हैं, तो उससे भी आपकी स्नोरिंग की समस्या खत्म हो सकती है। आप उस शहद के 1 चम्मच में मिला सकते हैं 1 पिसी हुई काली मिर्च। इससे भी आपको निश्चित तौर पे आपके गले में आराम मिलेगा, आपके थ्रोट सुंदर और
बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगा, स्नोरिंग की समस्या खत्म हो जाएगी। आप रोज़ाना यदि देसी घी 1 चम्मच खा लेते हैं तो उससे भी आपका थ्रोट अच्छा हो जाएगा। और आप कर सकते हैं जैतून के तेल से, ऑलिव ऑयल से अपने गर्दन की, गले की मसाज, इससे भी आपकी स्नोरिंग की समस्या खत्म हो जाती है। इसके साथ साथ आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो आप एक अदरक का छोटा सा पीस, छोटे से छोटा पीस सदैव अपने मुख में रखें। उससे आपके मुख में, आपके गले में धीरे धीरे करके अदरक का जो सत्व है वो धीरे धीरे जाता रहेगा और गला आपका नरम पड़ता रहेगा। जितने भी ब्लॉकेजेस हैं या गांठें हैं गले के अंदर, वो सभी धीरे धीरे करके खत्म हो जाएंगी। और आखिरी चीज़ जो आप कर सकते हैं वो है आपका गिलोय का इस्तेमाल। आप गिलोय को उबाल करके उसका पानी जब आधा रह जाए तो उसे ल्यूक फॉर्म होने पर पी सकते हैं। और आप अगर कर सकते हैं तो आप गिलोय की डंडी को भी मुंह में रखकर उसे काफ़ी देर तक चबाएं। इससे भी आपको लाभ मिलेगा। और जब आप उसे और ना चबा पाएं या फिर उसका और सत्व भीतर ना जा रहा हो तो आप उसे स्पिट आउट कर सकते हैं। आपको बता देता हूँ एक सुंदर सी मुद्रा जो हम अभ्यास में ला सकते हैं अपनी स्नोरिंग की समस्या को खत्म करने के लिए। और ये मुद्रा कुछ और नहीं, विष्णु मुद्रा है या फिर नासिका ग्रह मुद्रा है, जो हम अनुलोम विलोम को अभ्यास में लाते हुए अक्सर अभ्यास करते हैं। विष्णु मुद्रा या इसको नासिका ग्रह मुद्रा भी कहा जाता है। आप रोज़ाना 10 मिनट इस मुद्रा का अभ्यास करेंगे तो निश्चित तौर से आपको थायराइड ग्रंथि में और स्नोरिंग की प्रॉब्लम में राहत महसूस होगी। आइए देता हूँ आपको एक सुविचार जो आपके दिन को अति सुंदर बना देगा। मिसाल कायम करने के लिए अपना रास्ता स्वयं बनाना पड़ता है। कोई अन्य व्यक्ति आपकी ना मदद करेगा और ना ही आपको मदद की अपेक्षा करनी चाहिए। आप इस धरा पर अकेले आए थे। आपको सभी काम अपने ऊपर लेने हैं, रिस्पॉन्सिबल बनना है। आप सभी से मैं आज्ञा चाहता हूँ। मैं योग गुरु अभिषेक बंसल एक बेहतर समाज की उम्मीद में आपसे पुनः मुलाकात करूँगा। दिल की गहराइयों से आपका धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। BMC हिंदी बदले जीवन।